तो दोस्तों ये जो ज़ेब्रोनिक्स का वीटा ब्लूटूथ स्पीकर है, ब्लूटूथ स्पीकर में जो प्रॉब्लम है वो है साउंड को लेके। और ये जो स्पीकर है ये कनेक्ट भी हो रहा है। स्पीकर को मैंने पहले ही चेक कर लिया है ओपन करके। इसमें जो साउंड आईसी है वो काफ़ी ज़्यादा हीट होके ख़राब हो गई है। तो देखिए इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे आज मैं आपको यही बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस स्पीकर को ओपन कर लेना है। तो इसे ओपन करने के लिए आप देखिए इसमें ये जो जाली को यहाँ पर से ओपन करना है कुछ इस तरह से, देखिए। और इसके बाद दोस्तों आप देखिए साइड से इसकी ये जो ग्रिप है, इस ग्रिप को हमें यहाँ से ओपन करना होगा। देखिए, तो देखिए आप यहाँ पर और इसके बाद यहाँ से इसकी जो बैटरी वगैरह के जो तार हैं और स्पीकर के तार हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं। यहाँ तो मैं एक बार और इसको अपने फ़ोन से कनेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो एलईडी लाइट है वो ब्लिंक हो रही है। देखिए ये इसका नाम आ गया है दोस्तों यहाँ पर ज़ेब्रोनिक्स वीटा। कनेक्ट कर लेते हैं इसको पहले। ये देखिए दोस्तों कनेक्ट हो गया है। और अब इसमें जो साउंड है साउंड नहीं आएगा क्योंकि दोस्तों इसमें जो फॉल्ट है वो इसके सर्किट बोर्ड से ही है। देखिए यहाँ पर मैंने वॉल्यूम फुल कर दिया है। यहाँ से भी जो वॉल्यूम है मैं बढ़ाता हूँ तो यहाँ पर कोई भी साउंड इसमें नहीं आता है। देखिए आप मैं इस टाइप का जो फॉल्ट है वो क्यों आ रहा है वो आप देख लीजिए। मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले इसकी जो जैक है ये निकाल देते हैं हम। तो देखिए दोस्तों इसकी ये जो साउंड आईसी है, साउंड आईसी दोस्तों यहाँ से काफ़ी ज़्यादा हीट हो रही है। साउंड आईसी हीट होने की वजह से ये जो आईसी है ये पूरी शॉर्ट हो गई है। और आईसी शॉर्ट होने की वजह से इसमें जो साउंड है साउंड नहीं आ रही है। तो इसमें जो आईसी है दोस्तों, आईसी यहाँ पर मिलना काफ़ी मुश्किल है। और इस आईसी का जो नंबर है वो भी मैं आपको बता दूंगा, मुझे कहीं भी नहीं मिल रही है। तो अब दोस्तों मुझे करना क्या है, इस ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर करने के लिए यहाँ पर इसका ये जो बोर्ड है सर्किट बोर्ड, इस सर्किट बोर्ड को मुझे पूरा रिप्लेस करना होगा। तो मुझे इस टाइप का ही एक सर्किट बोर्ड इसमें लगाना होगा ताकि इसका ये जो बटन्स वाला पैनल है ये भी वर्क करे और यहाँ पर इसकी जो फिटिंग है फिटिंग भी प्रॉपरली आ जाए। तो इसमें कौन सा मदरबोर्ड मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ वो आप देख लीजिए। और दोस्तों यहाँ पर हम जो इसमें सर्किट बोर्ड रिप्लेस करने वाले हैं वो ये है, आप देखिए यहाँ पर ये सर्किट बोर्ड हम रिप्लेस करेंगे। दोस्तों ये आपको ऑनलाइन मार्केट में ईजिली मिल जाएगा और ये TG113 के नाम से आता है। ये देखिए आप इस पर लिखा भी हुआ है TG113 वर्जन 1.0। तो ये इस टाइप का ब्लूटूथ मॉड्यूल है। इसमें आपको ऑक्स, ब्लूटूथ और FM इसमें सब कुछ मिल जाता है। और इसमें यहाँ देखिए इसमें 2 आईसी लगी हुई हैं, इसकी साउंड आईसी और एक ब्लूटूथ आईसी। और कुछ यहाँ पर जो बटन्स भी दी हुई हैं। इसमें देखिए आप प्ले, पॉज, ऑन ऑफ और वॉल्यूम प्लस माइनस और साथ में एक माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। तो देखिए दोस्तों ये जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है ये फ्रंट से सेम ही है। देखिए आप यहाँ पर, बस इसकी जो क्वालिटी है वो इस वाले से थोड़ी सी डिफरेंट है क्योंकि ये जो ज़ेब्रोनिक्स का ब्लूटूथ मॉड्यूल है ये ओरिजिनल सर्किट है और ये जो ब्लूटूथ किट है इसे हमें लगाना है इस वाले को। तो देखिए ये थोड़ी सेम टाइप से ही है, बस जो साइज़ है साइज़ थोड़ा सा डिफरेंस है इसका। ये देखिए बस अब इसकी जो फिटिंग है फिटिंग मुझे करना है। तो देखिए आप यहाँ देख लेते हैं हम इसकी जो फिटिंग है वो करके। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इस तरह से ये जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है इसकी फिटिंग मुझे करनी है। ये देखिए यहाँ पर भी ये ठीक से आ जाएगी। तो ब्लूटूथ किट है, पहले मैं इसको यहाँ से पूरा फिट कर लेता हूँ। इसके बाद फिर हम इसकी जो जैक्स वगैरह हैं वो सारी लगा के यहाँ पर टेस्ट करने वाले हैं। और साथ में इसकी जो पैनल की वायरिंग है वो भी मुझे करनी है। वो किस तरह से करेंगे हम वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो आप वीडियो में बने रहिए दोस्तों। तो चलिए पैनल की वायरिंग पहले हम कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर मेन हमारा पैनल है, क्योंकि इसमें जो बटन्स दी हुई हैं वो अंदर हैं। तो इसे हमें ऑन ऑफ करने के लिए जो पैनल की वायरिंग है पहले वो हमें यहाँ पर ठीक से लगानी होगी। देख लीजिए यहाँ पर, ये देखिए दोस्तों इसका जो पैनल है ये भी मैंने ओपन कर लिया है। अब देखिए दोस्तों इसमें भी 4 कीज़ दी हुई हैं और इसमें भी 4 कीज़ दी हुई हैं।
तो हमें क्या करना है कि हर एक की का जो सिस्टम है वो हमें इस वाली की पर ट्रांसफ़र करना होगा। तो देखिए यहाँ पर इसमें भी देखिए आप, ये जो पैनल है इस पर भी लिखा हुआ है पावर मोड, प्ले, वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस, और ये जो मॉड्यूल है इस पर भी लिखा हुआ है पावर मोड, वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस। तो सेम वायरिंग मुझे इस वाले मॉड्यूल में करनी है। तो चलिए वो हम कर लेते हैं। पहले किस तरह से करेंगे वो आप देख लीजिए दोस्तों। यहाँ पर ये जो पैनल है, इस पैनल की वायरिंग करने के लिए मुझे क्या करना है, यहाँ आप देखिए ये जो सप्लाई है, इस सप्लाई को हमें यहाँ से कट करना है, ताकि जब भी हम इस बटन में कनेक्शंस करें तो किसी भी तरह की कोई शॉर्टिंग ना आए। तो देखिए यहाँ पर जो सप्लाई है, इस सप्लाई को पहले मैं कट कर देता हूँ, ताकि जो बटन्स हैं वो सारी अलग अलग काम करें। क्योंकि इसका जो पैनल है, पैनल में खाली देखिए आप 3 वायरिंग्स दी हुई हैं, 3 वायरिंग्स की ही हेल्प से ये पूरा पैनल वर्क करता है। बट यहाँ पर हमें अलग अलग बटन्स के लिए अलग अलग कनेक्शन करने हैं। तो इसकी जो सप्लाई है, सप्लाई हमें ब्रेक करनी होगी। तो देखिए इस वाली बटन की जो सप्लाई है ये मैंने ब्रेक कर दी है। ये जो मेन सप्लाई है इसकी बीच वाली, इसको भी यहाँ से ब्रेक कर देते हैं पहले हम। देखिए तो जो दूसरी सप्लाई है ये भी मैंने ब्रेक कर दी है। और दोस्तों बची हमारी ये जो लास्ट है, इसकी सप्लाई भी हम ब्रेक कर देते हैं। देखिए तो इस जैक को मैं निकाल देता हूँ, इसका अब कोई काम नहीं है। तो यहाँ देखिए इसमें ये पावर बटन दिया हुआ है। तो यहाँ पर पहले पावर बटन की वायरिंग करेंगे हम। देखिए तो यहाँ पर जो मैं वायर यूज़ कर रहा हूँ ये वाला, ये आपको किसी भी वायर्ड हेडफोन और ब्लूटूथ हेडफोन में ये वाला वायर आपको ईजिली मिल जाएगा। तो वहीं से मैंने इस वायर को कट करके निकाला हुआ है। तो इसी वायर का यूज़ हम करेंगे, क्योंकि ये वायर काफ़ी यहाँ पर पतला है इसलिए। देखिए दोस्तों सबसे पहले हमें ये जो पावर बटन है, पावर बटन की वायरिंग करनी है। तो देखिए आप पहले इसके ये जो दोनों लेग हैं, इस पर हमें 2 वायर कनेक्ट करने हैं। देखिए पावर बटन के वायर लग गए हैं यहाँ पर। और इसी तरह हमें ये जो मोड वाला बटन है इसकी वायरिंग करनी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो सारी वायरिंग्स है चारों बटन्स पर यहाँ पर सोल्डरिंग कर ली है। अब देखिए वायरिंग हमें किस तरह से ये वाला जो पैनल है इस पर सोल्डरिंग करनी है वो आप देख लीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जो पावर बटन है, तो यहाँ पर भी देखिए पावर मोड लिखा हुआ है। तो चलिए जो पावर बटन की जो वायर है वो हमें इस पर सोल्डरिंग करनी है। ये देखिए दोस्तों पावर बटन के वायर मैंने सोल्डरिंग कर दी है। ऐसे ही सारे वायर्स हम सोल्डरिंग कर लेते हैं, फिर मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो देखिए दोस्तों सारी वायरिंग्स मैंने प्रॉपर जगह पर फिक्स कर दी है। वॉल्यूम की वायरिंग वॉल्यूम वाले बटन पर लगाई है, और पावर वाली वायरिंग पावर की जगह, और मोड वाली वायरिंग मोड वाले बटन पर लगाई हुई है। तो चलिए अब इसका ये जो बोर्ड है इसकी फिटिंग कर देते हैं। तो देखिए आप देखिए दोस्तों यहाँ पर इसकी जो पैनल है, पैनल की फिटिंग कर दी है। और इसका ये जो सर्किट बोर्ड है इसकी फिटिंग भी हमने काफ़ी बढ़िया तरीके से कर दी है। और अब इसके जो वायर्स हैं स्पीकर के और बैटरी के, तो ये भी हमें लगाने होंगे। तो देखिए यहाँ पर जो बैटरी की जैक है, बैटरी की जैक तो यहाँ पर ईजिली लग जाएगी। बट यहाँ पर जो स्पीकर के वायर्स हैं इसका ये जो जैक है, ये जैक काफ़ी बड़ा है, तो ये इसमें नहीं लगेगा। तो अब हमें क्या करना है, आप देखिए यहाँ पर ये जो एंटीना का जो जैक है
इस एंटीना के जैक को पहले हमें यहाँ से निकालना है और हमें इसके स्पीकर वाले सेक्शन पर इसको लगाना है। तो आप देखिए किस तरह से लगाएंगे हम, वो आप देख लीजिए। देखिए, ये देखिए दोस्तों, जो स्पीकर के वायर हैं ये भी निकल गए हैं और ये जो बड़ा वाला जो जैक है ये भी मैंने निकाल दिया है। और अब हमें यहाँ पर लगाने हैं स्पीकर के तार। तो ये वाला जो जैक है ये कुछ इस तरह से लगेगा, तो इसके प्लस माइनस देख के हम लगा लेते हैं। ये वाला जो वायर है ये माइनस का है, ये देखिए कुछ इस तरह से ये वाला जो जैक है ये लग जाएगा, ये देखिए। तो पहले स्पीकर के वायर्स लगा देते हैं हम। ये देखिए स्पीकर के वायर्स लगा दिए हैं मैंने, और अब जो बैटरी के वायर्स हैं ये लगा देते हैं हम, देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये कंप्लीट हो गया है और इसका जो सर्किट बोर्ड है ये भी हमने फिक्स कर दिया है। चलिए पहले इसकी जो फिटिंग है फिटिंग कर देते हैं हम, देखिए आप। इसके बाद इसकी जो टेस्टिंग है वो मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहिए। तो इसका ये जो कैप है ऊपर का ये फिक्स कर देता हूँ पहले मैं, देखिए आप। तो यहाँ पर दोस्तों ये फिट हो गया है। चलिए पहले इसकी जो चार्जिंग टेस्ट है चार्जिंग टेस्ट करके देख लेते हैं, देखिए आप यहाँ। तो ये देखिए दोस्तों जो चार्जिंग है चार्जिंग भी काफ़ी बढ़िया वर्क कर रही है और जो कनेक्टर है ये भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो रहा है। तो चार्जिंग को निकाल देते हैं और अब दोस्तों इसकी जो टेस्टिंग है टेस्टिंग हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर पहले इसको ऑन कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर इसका जो पावर बटन है हमारे, तो चलिए ऑन करते हैं। ये देखिए यहाँ पर ऑन हो गया है और इसकी जो एलईडी लाइट है वो भी यहाँ पर ब्लिंक करने लगी है। चलिए अब इसको यहाँ पर अपने फ़ोन से कनेक्ट कर लेता हूँ पहले मैं, देखिए दोस्तों। यहाँ पर इसका अब जो नाम है अब वो जेब्रोनिक बीटा की जगह TG113 आएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर जो मॉड्यूल है ब्लूटूथ मॉड्यूल पूरा ही चेंज कर दिया है। तो चलिए इसको सर्च कर लेते हैं पहले यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों अब यहाँ पर इसका जो नाम है अब वो चेंज होकर TG113 आ गया है। चलिए इसको कनेक्ट कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए कनेक्ट हो गया है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर जो म्यूज़िक है म्यूज़िक प्ले कर लेता हूँ मैं, देखिए म्यूज़िक प्ले हो गया है। देखिए दोस्तों ये जो बटन हो गई हमारी मोड की, देखिए ये देखिए ब्लूटूथ मोड, देखिए ये वाली हो गई है मोड की, ये वाली मोड की। और ये जो वॉल्यूम के बटन है प्लस माइनस ये भी हम टेस्ट करके देख लेते हैं, देखिए। तो यहाँ पर पहले वॉल्यूम वाली बटन को चेक करता हूँ मैं, देखिए वॉल्यूम अभी फुल है। चलिए वॉल्यूम देखिए दोस्तों यहाँ से वॉल्यूम कम होगा और यहाँ से वॉल्यूम को बढ़ा के देख लेते हैं हम। तो यहाँ पर दोस्तों जो सारी बटन्स हैं ये परफेक्टली वर्क कर रही हैं। जो बटन जिस यूज़ की है वही बटन इसमें यूज़ में आ रही है। और अब ये जो स्पीकर है ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, देखिए आप। और यहाँ पर दोस्तों इसका जो साउंड है साउंड की क्वालिटी भी ठीक ठाक आ रही है, क्योंकि और ये जो ओरिजिनल मॉड्यूल है इसकी बात अलग होती है जो हमारे ब्लूटूथ स्पीकर के साथ डला हुआ आता है। तो यहाँ पर हमने जो TG113 का जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है वो इस जेब्रोनिक बीटा ब्लूटूथ स्पीकर में लगा दिया है और अब ये जो स्पीकर है ये चलने लायक हो गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जो जानकारी है वो पसंद आई होगी। रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।